ਰਾਜੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਜੋ ਕਿ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਆਪਣੀ ਸੰਸਾਰਿਕ ਯਾਤਰਾ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਵਿਰਾਜੇ ਹਨ, ਉਸ ਦਿਵੰਗਤ ਆਤਮਾ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਵਾਸਤੇ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਭਾਈ ਬੰਧੂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰ ਸਕੇ ਸੰਬੰਧੀ ਉਸ ਦਿਵੰਗਤ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸ਼ਰਧਾ ਸੁਮਨ ਭੇਟ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਇਕੱਤਰਿਤ ਹੋਏ ਹਾਂ ਪਰਮ ਪ੍ਰਭੂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਹੇ ਪ੍ਰਭੂ, ਜੋ ਦਿਵੰਗਤ ਆਤਮਾ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵਿਛੜ ਕੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਾ ਵਿਰਾਜੀ ਹੈ, ਉਸ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦੇਣਾ, ਸਦਗਤੀ ਦੇਣਾ, ਮੋਕਸ਼ ਦੇਣਾ, ਇਹਨਾਂ ਮੰਤਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪ੍ਰਭੂ ਵਾਲਮੀਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਬ੍ਰਹਮ ਸਤੁਤੀ ਬ੍ਰਹਮ ਵਾਲਮੀਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨਿਰਾਕਾਰ ਸਕਾਰੇ ਸਿੱਧਿ ਬੁੱਧਿ ਦਾਇਕ ਪਰਿਣਾਮ ਬਹਾਨਾ ਹੀ ਬਣਿਆ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਹਾਰਟ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਈ, ਨਾਲ ਹੀ ਜਾ ਕੇ ਸਟੈਂਟ ਪਵਾਇਆ, ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਚਲਾਉਣਾ ਕਰ ਗਏ। ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਜੋ ਬੈਸਟ ਪੋਸੀਬਲ ਸੀਗਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਕਾਲ ਦੇ ਕਰੂਰ ਹੱਥਾਂ 'ਚੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। ਰਾਜੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਜੀ, ਸਾਰੇ ਸਹਿਬਾਨ ਦਾ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ 2 ਮਿੰਟ ਲਈ ਬੇਨਤੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਸ਼੍ਰੀ ਪ੍ਰੇਮ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਗਾਗੜ, ਐਕਸ ਪ੍ਰੈਜੀਡੈਂਟ ਮਿਊਨਸਪਲ ਕੌਂਸਲ ਨਾਭਾ, 2 ਮਿੰਟ ਲਈ ਸ਼ਰਧਾ ਸੁਮਨ ਅਰਪਿਤ ਕਰਾਂਗਾ। ਅੱਜ ਦੀ ਸ਼ੋਕ ਸਭਾ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੀ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਅੱਜ ਅਫਸੋਸ ਵਾਲਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਗੰਭੀਰ ਗੱਲ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਮਨ ਨਾਲ ਇਕੱਤਰ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਰਾਜੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਸਾਡੇ ਦਰਮਿਆਨ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੇਵਾ ਭਾਵਨਾ ਵਾਲੇ ਇਨਸਾਨ ਸਨ, ਮਿਊਨਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ ਵਿੱਚ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਸਨ। ਆਪਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਰਹਿਦਾ ਸੀ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਉਹ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕੀਤੀ ਜਾ ਸਕੇ। ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਅੱਜ ਬਾਬਾ ਰਾਜੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਲਾਸਟ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਆ, ਉਹਦੀ ਸ਼ਰਧਾਂਜਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਇਹ ਅਰਦਾਸ ਇਹ ਪਰਮ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਪਾਸ ਹੈ। ਇਸ ਅਰਦਾਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਏ ਹੋਏ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮਿੱਤਰ ਸੰਬੰਧੀ, ਅਫਸਰ ਸਾਹਿਬਾਨ, ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਬੇਟੀਆਂ, ਅੱਜ ਤਾਂ ਦੁੱਖ ਉਸਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਪਹਾੜ ਗਿਰਿਆ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਹੁਣ ਪੰਡਿਤ ਸ਼੍ਰੀ ਕਰਮਨਾਥ ਜੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰਵਾਉਣਗੇ 2 ਮਿੰਟ ਲਈ, ਔਰ ਸਾਰੇ ਅਰਦਾਸ ਲਈ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਸਥਾਨ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹੋ ਜਾਣਗੇ। ਅਰਦਾਸ ਮਨੀ ਮਾਲਾ ਚਲਦੀ ਜਾਏ ਸਵਾਸ ਸਵਾਸ ਪਰਿਣਾਤ ਵਿਸ਼ੇ ਵਿਕਾਰੋ ਸੇ ਪ੍ਰਭੂ ਰਖਨਾ ਦੇ ਕਰਿਆਤ ਐਸੇ ਪੁਰਸ਼ ਮਿਲਤੇ ਰਹੇ ਸਿਮਰਨ ਹੋ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਮਨ ਵਾਣੀ ਔਰ ਕਰਮ ਸੇ ਕਰੇ ਸਦਾ ਸ਼ੁਭ ਕਾਮ ਸਗੜੀ ਜਗਤ ਕੇ ਨਾਥ ਜੀ ਦੀ ਜਾਮੇ ਵਰਦਾਨ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਿਓ ਸੰਤੋਸ਼ ਦੋ ਬਖਸ਼ੋ ਗੁੜ ਗਿਆਨੇ ਸਾਧੂ ਸੰਗਤ ਹੋਤੀ ਰਹੇ ਕਾਇਆ ਸ਼ੁੱਧ ਹੋ ਜਾਏ ਭੂਲੇ ਨਾ ਪਾਣੀ ਤੇਰੀ ਸੇ
सिमरती ऐसी आए ताली लेकर हाथ की बीच में वंदना धूप प्रसाद तेरा गुणगान है संगत कुमरा रूप वाल्मीकि सतनाम को जो सिमरे मन लाए सच्चे नाम जहाज पर चढ़वे कुंट में जाए बड़े सुने यो योगी माँ देकर पूरा ध्यान उन पर दाता वाल्मीक जी होते हैं दयावान कहे ऋषि नाथ हे ब्रह्म ऋषि दीजो ज्ञान प्रकाश जीवन मुक्ति के लिए हम करते हैं अरदास जीवन मुक्ति के लिए हम करते हैं अरदास जो बोले सो ग्रह भगवान वाल्मीकि महाराज की जय हे परम पिता दादा जीओ आप जी दे चरण कमला दे विच जागरा जी भगत आत्मा स्वर्गीय श्री रजेश रजेश कुमार भगत जी नु अपने चरण कमला दे विच निवास देना तथा ये दुखता पाणा बंधन दी समर्था इस परिवार को बख्शना जो बोले सो निर्भय भगवान वाल्मीकि महाराज की जय सारे माता जी की अपने अपने स्थान पे बैठ जा बाकी सारी संगत वास्ते चादा प्रसाद नगर आदर की व्यवस्था परिवार वालों सारी संगत वास्ते की गई है ता सारी संगत लंगर छक की कृपालता करो ते चादा लंगर की कृपालता करो जी सारे पात्रों की बिनती परिवार वालों बिनती रजेश कुमार जी मेरे बहुत ही अच्छे चंगे दोस्त सन इन्हों की डैथ के नाल जो इन्होंने परिवार को घाटा होया है वो तो होया ही है बाकी साढ़े शहर सारे शहर में इन्हों की डैथ का बहुत ही जबरदस्त घाटा होया जो कि कदे भी पूरा नहीं किया जा सकता रजेश कुमार जी की जो बहुत चंगी आदत सी उन्होंने कोले कोई भी बंदा कम जाता सी उठ के आप चाहे कोई भी गरीब है हर एक बंदे का ध्यान रखते सन इन्हों के भरा अजय कुमार जी वाइस प्रधान नगर कौंसल के हैं वो भी बाड़ दी शहर दी बहुत ही ज़्यादा सेवा करते हैं रजेश कुमार जी दे डैथ दा सारे शहर नूं साडे बहुत घाटा होया जो कि कदे भी पूरा नहीं किया जा सकता असीं परमात्मा अगे बेनती करते हैं भी रजेश कुमार जी नूं अपने चरणों के पिछे स्थान देन ते परिवार नूं सारिआं नूं बल बख्शन ते बहुत ही इहदा दुख होया जो रजेश कुमार जी दी डैथ दा कदे भी पूरा नहीं किया जा सकता भगवान वाल्मीकि महाराज की जय परम पवित्र आत्मा स्वर्गीय श्री रजेश कुमार जी जो कि बगन गोत्र दे विच अपनी संसारिक यात्रा पूरी करके प्रभु चरणा दे विच विराजी हैं उन्हां दी अंतिम क्रियाक्रम समय रसम बनी उठाले दे उपर सारे ने परम पवित्र आत्मा स्वर्गीय रजेश कुमार जी नूं श्रद्धा सुन भेट करते हुए परम पावन मुक्ति माला जाप करना है आदे वाल्मीकाय नमो नमः आदे वाल्मीकाय नमो नमः आदे वाल्मीकाय नमो नमः आदे वाल्मीकाय
ਪਾਈ ਨਮੋ ਹੋ ਜਤਾ ਕਾ ਕਰ ਦੇਤਾ ਮੋਕਸ਼ ਲੈ ਕਰ ਮਨ ਕੇ ਚਾਰੀਏ ਨਾਗਾ ਧਿਆਨ ਲਗਾਈ ਸ਼ੁਰਤਿ ਸ਼ਬਦ ਕੋ ਮਿਲ ਕਰੇ ਤੁਮਰਾ ਦਰਸ਼ਨ ਪਾਈ ਵਾਹਿ ਅਕਸ਼ਰ ਕਾ ਵਾਸ ਹੈ ਲਾਮਿ ਲੋਕ ਪਰ ਲੋਕ ਮਾ ਮਨ ਮੇ ਜੋ ਖੋ ਜਤਾ ਕਾ ਕਰ ਦੇਤਾ ਮੋਕਸ਼ ਲੈ ਕਰ ਮਨ ਕੇ ਚਾਰੀਏ ਨਾਗਾ ਧਿਆਨ ਲਗਾਈ ਸ਼ੁਰਤਿ ਸ਼ਬਦ ਕੋ ਮੇਲ ਕਰੇ ਤੁਮਰਾ ਦਰਸ਼ਨ ਪਾਈ ਭਗਵਨ ਵਾਲਮੀਕ ਕੀ ਜੈ ਜਗਤ ਪਿਤਾ ਵਾਲਮੀਕ ਕੀ ਜੈ ਆਦਿ ਧਰਮ ਕੀ ਜੈ ਆਦਿ ਤੀਰਥੋਂ ਕੀ ਜੈ ਆਦਿ ਧਰਮ ਕੇ ਸਭੀ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ੋਂ ਕੀ ਜੈ ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਰਵੈ ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਮੀਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ ਲੋ ਜੀ ਆ ਸੁੱਚੇ ਕਰੋ ਵਿਸ਼ਵੇ ਚੰਦਰਮਾ ਦੇਵਤਾ ਵਸੋ ਦੇਵਤਾ ਰੁਦ੍ਰੋ ਦੇਵਤਾ ਸ਼ਾਂਤ ਬ੍ਰਹਮਾ ਸ਼ਾਂਤ ਗੁਮ ਸ਼ਾਂਤ ਦੇਵੀ ਸ਼ਾਂਤੇ ਸ਼ਾਮਾ ਸ਼ਾਂਤ ਦੇਵੀ ਸ਼ੁਭ ਸ਼ਾਂਤ ਹਰਿ ਓਮ ਵਿਸ਼ਵਾਣੀ ਦੇਵ ਸਾਵਿਤ੍ਰਮ ਦੁਰਤਾਣੀ ਯਤਵਦ੍ਰਮ ਕੰਨਿਆ ਸੀਮਾ ਪੁਰਾ ਤਰਸੇ ਕਪੀ ਕਰਨਾ ਇਕਤ੍ਰੇਵਰਾਯ ਪ੍ਰਭਾ ਮਹੇਤਾ ਸ਼ਮਰ ਸ਼ਦਰੇ ਵਿਵਚਦਸ਼ਪਦੇ ਵਿਸ਼ਵੰ ਪਿਸ਼ਟੰ ਗ੍ਰਾਮਿਆ ਸਮੀ ਕੁੰਨਾਤ੍ਰਮ ਸੰਤ ਦੇਵ ਸਾਵਿਤ੍ਰਮ ਯਗਯਮ ਪਰਹੋ ਬ੍ਰਸਪਦੇ ਬ੍ਰਾਹਮਣੇ ਤੇਨੀ ਅਮਬਦੇਨਿ ਬਦਿਮਾਦਾ ਸੰਦਾਤ ਵਿਸ਼ਵੇ ਦੇਵਾਸੀ ਹਾ ਮਾਰਜਨੰ ਤੋ ਪ੍ਰਤਿਸ਼ਠੈ ਈਸ਼ਵਰ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨੰ ਜਗਿਨ ਨਿਯੰਤਰੇ ਸਤਿਸ਼ਟਬਦਿਯਮ ਸੁਪ੍ਰਿਸ਼ਟਾ ਵਰਦੋ ਬੰਤਿ ਦੇਵਾ ਓਮ ਗਣਾਨੰਤਵਾ ਗਣਪਤੇ ਗੰਗਹਵਾ ਮਹੇ ਪ੍ਰਣੰਤਵਾ ਪ੍ਰਿਯਪਤਿ ਗੰਗਹਵਾ ਮਹੇ ਨਿਰਨੰਤਵਾ ਨਿਧਿਪਤੀ ਗੰਗਵਾਸਮਾ ਹਮ ਜਾਣ ਗਰਦਾਤਮ ਸੇ ਗਰਧਾਮ ਓਮ ਨਮੋ ਗਣ ਭਿਓ ਗਣਪਤੀ ਨੈ ਸਚਮੋ ਨਮੋ ਨਮ ਓਮ ਸਾਮੁਖ ਚੇਤ ਦੰਤ ਕਪਲੋ ਨਾਸ਼ੋ ਧੁਮ ਕੇ ਬਿਕਸ਼ੋ ਬਾਲ ਕੇ ਚੰਦਰੋ ਗਿਆਨ ਦੁਆਰਸ਼ੀ ਨਮਾਣੇ ਜਾਪਟੇ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਵਿਦਿਆਰੰਭੇ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਕਿਰਿਆ ਸਮੀਚੇ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ੇ ਨਿਰਗਮੇ ਸੰਗਰਾਮੇ ਸੰਗੜ ਜਵੇ ਵਿਘਨ ਸਤਸਾਂਗੇ ਕਰਿ ਓਮ ਗਣਾਧਿਪਤੇ ਤੇਤੀ ਕੋਟੀ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤਾ ਸਹਿਤ ਹਰਿ ਓਮ ਗੁਰੂ ਵਾਲਮੀਕਾਏ ਨਮੋ ਨਮਾ ਤਸਮੇ ਗੁਰੂ ਵਾਲਮੀਕਾਏ ਨਮੋ ਨਮਾ ਤਸਮੇ ਗੁਰੂ ਵਾਲਮੀਕਾਏ ਨਮੋ ਨਮਾ ਗੁਰੂ ਬ੍ਰਹਮੈ ਗੁਰੂ ਵਿਸ਼ਨੂੰ ਗੁਰਦੇਵ ਮਹੇਸ਼ਵਰੈ ਗੁਰੂ ਸਾਕਸ਼ਾਤੇ ਪਾਰਬ੍ਰਹਮੇ ਤਸਮੇ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰਦੇਵਾਏ ਨਮੋ ਨਮਾ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਤਤ ਬ੍ਰਹਮ ਦੁਤੀਆ ਪ੍ਰੀਰਾਦ੍ਰੇ ਸ਼੍ਰੀ ਸ਼ਵੇਤਾਸ ਮੰਤ੍ਰਸ਼ਟਮ ਵਿਸ਼ਾਂਤਮ ਯੁਗੇ ਕਲਯੁਗੇ ਪ੍ਰਥਮ ਚਰਨੇ ਜੰਮੂ ਦੀਪੇ ਭਾਰਤਖੰਡਾਦਵਾਸੀ ਵਰਤਮਾਨੇ ਸੰਮਤ ਸਰੇ 2074 ਸੰਮਤਸਰੇ ਮਾਸੋ ਨਾਮ ਆਮੁਕ ਮਾਸੋ ਨਾਮ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਆਮੁਕ ਮਾਸੋ ਨਾਮ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਆਮੁਕ ਮਾਸੋ ਨਾਮ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਆਸ਼ਵਿਨ ਮਾਸੋ ਨਾਮ ਆਮੁਕ ਤਿਥਮੇ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਸਪਤਮ ਤਿਥਮੇ ਵਾਲਮੀਕਿਸ਼ਟਮੇ ਆਮੁਕ ਕੁਲ ਗੋਤਰ ਨਾਮ ਸੇ ਹਰਿ ਓਮ ਬਗਨ ਗੋਤਰ ਪੰਨੋ ਆਮੁਕ ਨਾਮ ਨੇ ਭੂਤਾ ਨਾਮ ਪ੍ਰਾਣੀ ਨਾਮ ਜੀਵਾਤਮਾ ਨਾਮ ਵਿਸ਼ਨੋ ਕੁਮਾਰ ਬਗਨ ਜੀ ਨਾਮ ਨੇ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਅਨੁਜ ਭਰਾਤਾ ਦੁਆਰਾ ਛੋਟੇ ਭਰਾਤਾ ਦੁਆਰਾ ਆਮੁਕ ਨਾਮ ਸੇ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਬੋਲੋ ਜੀ ਅਜੇ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਨਾਮ ਸੇ ਹਰਿ ਓਮ ਆਮੁਕ ਕੇ ਸਪੁੱਤਰ ਨਾਮ ਸੇ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਮਾਨਵ ਬਗਨ ਜੀ ਨਾਮ ਸੇ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਸੁਪਰਵਾਰ ਸਹਿਤ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਦੁੰਗਤ ਆਤਮਾ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਿਮਿਤ ਪਿਤ੍ਰੀਕਰਮ ਕ੍ਰਿਸ਼ਾਮੀ ਨਮੋ ਨਮਾ ਓਮ ਪਿਤ੍ਰੀਕਰਮ ਕ੍ਰਿਸ਼ਾਮੀ ਨਮੋ ਨਮਾ ਓਮ ਪਿਤ੍ਰੀਕਰਮ ਕ੍ਰਿਸ਼ਾਮੀ ਨਮੋ ਨਮਾ ਹਰਿ ਓਮ ਸਰਪ੍ਰਥਮ ਭਗਵਾਨ ਗਣਾਧਿਪਤੇ ਸਰਵੇ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤਾ ਭਿਉ ਨਮੋ ਨਮਾ ਸਰਵੇ ਦੇਵੀ ਦੇਵਤਾ ਭਿਉ ਨਮੋ ਨਮਾ ਓਮ ਭਗਵਾਨ ਗਣਾਧਿਪਤੇ ਪਾਦਿਮ ਮ੍ਰਗਮਾਨ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਓਮ ਪਾਦਿਮ ਅਰਘਮ ਮਾਚਮੀ ਸ਼ਨਾਨੰ ਚੇ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਪਾਦਿਮ ਫੁਲ ਵੀ ਰੱਖਦੇ ਪਾਦਿਮ ਅਰਘਮ ਮਾਚਮੀ ਸ਼ਨਾਨੰ ਚੇ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਓਮ ਹਰਿ ਓਮ ਨਮੋ ਨਮ ਓਮ ਮੰਗਲ ਸੂਤਰ ਵਸਤ੍ਰ ਉਪਵਸਤ੍ਰ ਚੇ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਮੰਗਲ ਸੂਤਰ ਵਸਤ੍ਰ ਉਪਵਸਤ੍ਰ ਚੇ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਮੰਗਲ ਸੂਤ੍ਰ ਵਸਤ੍ਰ ਉਪਵਸਤ੍ਰ ਚੇ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਓਮ ਅਕਸ਼ਤਾਨੰ ਚੇ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਓਮ ਅਕਸ਼ਤਾਨੰ ਚੇ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਓਮ ਅਕਸ਼ਤਾਨੰ ਚੇ ਸਮਰਪਿਆਮਿ ਅਕਸ਼ਤਾਨੰ
चावल चढ़ा दो ओम अक्षतानम चे समर्पयामि ओम अक्षतानम चे समर्पयामि ओम मिष्ठानम चे समर्पयामि मिष्ठानम चे समर्पयामि एक लॉन्ग लेटिस पारी पुंगी फलम समर्पयामि एला फलम समर्पयामि तामुलम चे समर्पयामि तामुलम चे समर्पयामि तामुलम चे तामुलम चे समर्पयामि ओम पत्रपुष्पम चे समर्पयामि पत्रपुष्पम चे समर्पयामि धूपम दीपम चे दर्शयामि इस तरह कर दियो ओम धूपम दीपम चे अर्घप्यामि धूपम दीपम चे अर्घप्यामि हरि ओम नमो नम नमस्करोमि चे समर्पयामि ओम नमस्करोमि चे समर्पयामि ओम वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटि संप्रभा प्रार्थना हे प्रभु स्वीकार करे गुरु गणपति महाराज की जय सर्वप्रथम भगवान गणाधिपति अभ्यामि स्थापयामि नमो नमः हरि ओम अक्षिव शंकाशन पीतो आश्रम दिवासवासो हरि ओम नमो नम प्रेतात्मा निमित्त हरि ओम नमो नम नमो नम फूलमाला अर्पण समय हरि ओम नमो नम ओम जीवात्मा शांति शांति नमो नमः जीवात्मा शांति कुल गोत्रे शांति ब्रह्मंडे शांति पिंडे शांति सर्वठौर शांति हे जीवात्मा नमो नम शांति शांति नमो नमः हरि ओम नमो नम ओम पत्रो विधम नंदन जय समर्पयामि ओम हरि ओम अक्षतानम जय समर्पयामि ओम अक्षतानम जय समर्पयामि ओम विधम नंदन चे समर्पयामि ओम दम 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 चे समर्पयामि दम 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 चे समर्पयामि दम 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 चे समर्पयामि ओम दम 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 चे समर्पयामि दम दम बान ओंकार बिंदु सुरगंते योगिन कामता मोक्षा चे भगवान ओंकाराय नमो नमः परमात्मा ओंकाराय नमो नमः हरि ओम नमो नमः ओंकार देवता अभ्यामि स्थापयामि नमो नमः भगवान ओंकार देवता अभ्यामि स्थापयामि नमो नमः हरि ओम भगवान ओंकाराय नमो नमः तीनों गुलाल नाल फिर चावल चढ़ने ओम हरि ओम भगवान ओंकाराय नमो नमः भगवान ओंकाराय नमो नमः हरि ओम नमो नम ओम हरि ओम नमो नम ओम गुरु ब्रह्मे गुरु विष्णु गुरु देव महेश्वर गुरु साक्षात परब्रह्मे तस्मै गुरु वाल्मीकाय नमो नमः तस्मै गुरु वाल्मीकाय नमो नमः हरि ओम नमो नम नमो नम हरि ओम ओम गुरुवे स्वयं चतुर्भुजा योगिनी भ्यो नमो नमः 64 योगिनियां भ्यो नमो नमः 64 योगिनियां भ्यो नमो नमः ओम हरि ओम गौरी पद्मा सैती मेधा सावित्री जय देव सेना सदा स्वाहा नमस्ते माष्ट गौरी सोंड स्मृत का भ्यो नमो नमः माष्ट गौरी सोंड स्मृत का भ्यो नमो नमः माष्ट गौरी सोंड स्मृत का भ्यो नमो नमः पूर्व दिशाय ब्रह्म दिज ज्ञान पूर्व दिवासमी स्वरूप चवन आवा आवन्नास्य अविष्टा विवे ब्रह्म देव सहित महाब्राह्मी भ्यो नमः पूर्व दिशा नमो नम शांति हरि ओम पश्चिम दिशाय विष्णु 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 राट मसे विष्णु सर विष्णु चौरासी विष्णु द्रवोसी विष्णु मसे विष्णु एकता भगवान विष्णु नारायण सहित महालक्ष्मी भी नमो नम पश्चिम दिशाय नमो नम शांति शांति नमो नम हरि ओम नमो नम ओम श्री सस्ते लक्ष्मी सदो रात्रि चित्रेण शवो विष्णा इष्णा मा विष्णा उम्मा कानी ओम हरि ओम महालक्ष्मी भ्यो नमो नमः प्राणा ज्योति नमो नमः प्राणा ज्योति नमो नमः प्राणा ज्योति नमो नमः प्राणा ज्योति नमो नमः हरि ओम नमो नम स्वामी कार्तिके भूतागणाध्यक्ष भ्यो नमो नमः स्वामी कार्तिके भूतागणाध्यक्ष भ्यो नमो नमः स्वामी कार्तिके भूतागणाध्यक्ष भ्यो नमो नमः ओम सूर्यदि नवग्रह पूनमस्मे सौर मंडल दाता भगवान सूर्य नारायण भ्यो नमो नमः भगवान सूर्य नारायण भ्यो नमो नमः ओम गुरुवे स्वाहा भगवान चंद्रमसे नमो नमः भगवान चंद्रमसे नमो नमः भगवान चंद्रमसे नमो नमः ओम गुरुवे स्वाहा भगवान भौमाय नमो नमः भगवान भौमाय नमो नमः ओम गुरुवे स्वाहा भगवान बुद्धाय नमो नमः भगवान बुद्धाय नमो नमः ओम गुरुवे स्वाहा भगवान बृहस्पति नमो नमः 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 ओम गुरुवे स्वाहा भगवान शाशुप्राय नमो नमः शाशुप्राय नमो नमः शाशुप्राय नमो नमः ओम गुरुवे स्वाहा भगवान संश्रीचराय नमो नमः संश्रीचराय नमो नमः ओम गुरुवे स्वाहा भगवान राहवाय नमो नमः राहवाय नमो नमः ओम गुरुवे स्वाहा भगवान काकेतवाय नमो नमः काकेतवाय नमो नमः ओम ब्रह्मरादित गंगकारी भानुशचि भूमसत भूसत शुक्र शनि राहु केतवे सर्वे ग्रहे नमो नम शांति शांति नमो नमः ओम सर्वे ग्रह ओम सर्वे ग्रह नमो नम शांति शांति नमो नमः ओम सर्वे ग्रह नमो नम शांति शांति नमो नमः सर्वे ग्रह अभ्यामि स्थापयामि नमो नमः सर्वे ग्रह पुण्यम समे सारे आत्मा अपने कुल में ओम सर्वे ग्रह प्रकाश चारों ओर
ओम हरि ओम पाधि मधुम पाचमी स्नान चे समर्प्यामि ओम पाध्यम अर्घम पाचमी स्नान चे समर्प्यामि ओम मंगल सूत्र वस्त्र उपवस्त्र चे समर्प्यामि मंगल सूत्र वस्त्र उपवस्त्र चे समर्प्यामि मंगल सूत्र वस्त्र उपवस्त्र चे समर्प्यामि ओम मंगल सूत्र वस्त्र उपवस्त्र चे समर्प्यामि ओम मंगल सूत्र वस्त्र उपवस्त्र चे समर्प्यामि ओम मंगल सूत्र वस्त्र उपवस्त्र चे समर्प्यामि मंगल सूत्र वस्त्र उपवस्त्र चे समर्प्यामि ओम इदम यदम चे समर्प्यामि ओम इदम गंधम चे समर्प्यामि दम गंधम चे समर्प्यामि ओम इदम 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 गंधम चे समर्प्यामि त्रिलोचिता ओम हरि ओम नमो नम इदम गंधम चे समर्प्यामि ओम इदम गंधम ओम इदम गंधम चे समर्प्यामि ओम इदम गंधम चे समर्प्यामि दम गंधम चे समर्प्यामि ओम इदम गंधम चे समर्प्यामि ओम इदम गंधम चे समर्प्यामि ओम हरि ओम अक्षतानम चे समर्प्यामि अक्षतानम अक्षतानम चे समर्प्यामि ओम सर्वेग्र अक्षतान आजनिष्ठानम चे समर्प्यामि ओम पुनराजनिष्ठानम चे समर्प्यामि ओम पुनराजनिष्ठानम चे समर्प्यामि ओम ओम चे समर्प्यामि पत्रपुष्पम चे समर्प्यामि सर्वेग्र पत्रपुष्पम पत्रपुष्पम चे समर्प्यामि ओम पत्रपुष्पम चे सर्वेग्र पत्रपुष्पम चे समर्प्यामि ओम पत्रपुष्पम चे समर्प्यामि ओम पत्रपुष्पम चे समर्प्यामि हरि ओम नमो नम ओम पुंगीफलम एलाफलम तांबूलम चे समर्प्यामि एलाफलम समर्प्यामि तांबूलम चे समर्प्यामि ओम तांबूलम चे समर्प्यामि ओम तांबूलम चे समर्प्यामि तांबूलम चे समर्प्यामि ओम तांबूलम चे समर्प्यामि तांबूलम ओम विष्णु भगवान निमितर्यम पुंगी फलम एला फलम तांबूलम चे समर्प्यामि पूर्व दिशाय ब्रह्मा जी नामने गुरु वाल्मीकि नामने हरि ओम नमो नम शिवास्ते पुंगी फलम एला फलम तांबूलम चे समर्प्यामि दक्षिण दिशा पितृलोक निमितर्यम नमो नम पुंगी फलम एला फलम तांबूलम चे समर्प्यामि ओम मिष्ठानम वैद्याम चे समर्प्यामि ओम मिष्ठानम अथवा मिष्ठानम वैद्याम चे समर्प्यामि ओम मिष्ठानम वैद्याम चे समर्प्यामि ओम मिष्ठानम नवेद्याम चे समर्प्यामि मिष्ठानम नवेद्याम चे समर्प्यामि इस तरह कर दियो धूपम दीपम चे दर्श्यामि धूपम दीपम चे दर्श्यामि धूपम दीपम चे दर्श्यामि धूपम दीप इस तरह हाथ विच बोलो ओम पूर्व दिशाए ब्रह्मा जी विराजमान मां ब्राह्मी विराजमान हे भूमि निवासी जी पश्चिम दिशाए विष्णु जी विराजमान महालक्ष्मी विराजमान हे विष्णु भगवान उस जीवात्मा को अपने चरण कमलों में निवास कीजिए उत्तर दिशाए सदा शिव विराजमान माँ उमा विराजमान हे शिव शंकर भगवान उस जीवात्मा को अपने चरण कमलों में निवास कीजिए दक्षिण दिशाए नैतक कोणे धर्मराज स्थाने धर्मराज सहित माँ कालका देव विराजमान हे धर्मराज जी उस जीवात्मा को अपने चरण कमलों में निवास कीजिए हे पितरों उस जीवात्मा को अपने चरण कमलों में निवास दीजिए हे गुरु वाल्मीकि जी महाराज उस जीवात्मा को अपने चरण कमलों में निवास दीजिए सूर्यादि नवग्रह देवी देवता सर्वे ग्रह नमो नम शांति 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 ओम सर्वे ग्रह नमो नम शांति शांति नमो नमा ओम सर्वे ग्रह नमो नम शांति शांति नमो नमा हरि ओम नमो नम सर्वे ग्रह नमो नम शांति शांति नमो नमा ओम सर्वे ग्रह नमो नम शांति शांति नमो नमा हरि ओम नमो नम नामने हरि ओम दक्षिणाम चे समर्प्यामि हरि ओम नमो नम ओम प्रदिशा हरि ओम नमो नम विष्णु जी नामने हरि ओम नमो नम ओम उत्तर दिशा सदाशिव नामने हरि ओम नमो नम दक्षिण दिशा पितृलोक निमित्त हरि ओम दक्षिणा स्थानम चे दक्षिणाम चे समर्प्यामि हरि ओम नमो नम सर्वे ग्रह नमो नम शांति शांताकार प्रणत तैन पदम नाम सुरेश्वर विश्वाधार कुलगन अधिकार आदि सारे पिंडा के ऊपर कॉटन में भी कॉटन थोड़ी हम कॉटन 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 नहीं इधर मंदिर चाहिए पूरा रोड कॉटन त्रेता द्वापर कलयुग पृथ्वी चरणों वर्तमाने आदि के प्रेत आत्मा शांति वास्ते संगति वास्ते मोक्ष वास्ते प्रथम पिंड ऐश पिंड ते शिवपुर के पिंड दान
ओम हरि ओम प्रथम पिंड ईष्ट पिंड हरि ओम श्री पूज्य पिंड दान नमो नमः हरि ओम नमो नम ओम द्वितीय पिंड हरि ओम नमो नम ईष्ट पिंड हरि ओम गर्दन पूज्य पिंड दान हरि ओम नमो नम ईष्ट पिंड ते गर्दन पूज्य पिंड दान हरि ओम नमो नम ओम तृतीय पिंडम ईष्ट पिंड ते हरि ओम नमो नम भुजापुर के पिंडदान भुजापुर के पिंडदान हरि ओम नमो नम ओम चतुर्थ पिंड हरि ओम नमो नम ओम चतुर्थ पिंड हरि ओम नमो नम ईष्ट पिंड ते हरि ओम नमो नम ंडपुर के पिंडदान हरि ओम नमो नम ईश पिंड ते रोम दंतेश नूबालपुर के पिंडदान पिंडदान नमो नम हरि ओम नमो नम नम पिंड ईश पिंड ते हरि ओम नमो नम ईश पिंड ते हरि ओम नमो नम भूख प्यास सुरदेहपुर के पिंडदान पिंडदान नमो नम हरि ओम निमित्त हरि ओम नमो नम रास्ते निमित्त भोजनपुर के पिंडदान हरि ओम नमो नम ओम हरि ओम नमो नम पिंडी दान सपिंडी दान हरि ओम नमो नम आमुक्य हरि ओम आमुक्य आमुक्य पर पितामा नाम ने वृद्ध पर पितामा नाम ने अपने पड़दादा ये नाम बोलो श्री चेत राम जी नाम से हरि ओम पड़दादा नाम ने हरि ओम महावृद्ध पर पितामा नाम ने हरि ओम पिंडी दान सपिंडी दान हरि ओम नमो नम पड़दादा नाम ने हरि ओम पिंडी दान सपिंडी दान हरि ओम नमो नम ओम द्वितीय सपिंडी हरि ओम नमो नम द्वितीय सपिंडी हरि ओम नमो नम द्वितीय स्पिंडी हरि ओम सतयुग द्वापर त्रेता त्रयुग पृथ्वी चंद्र वर्तमान आध्याम आध्याम हरि ओम नमो नम आमुख्य आमुख्य दादा जी नाम ने उत्तर देना श्री नासी दास जी नाम से हरि ओम नमो नम बगन पोत्र पन्नो हरि ओम नमो नम और नमो नम पोत्र द्वारा हरि ओम नमो नम पोत्र द्वारा हरि ओम नमो नम दादा द्वित हरि ओम पिंडी दान सपिंडी दान पिंडी दान सपिंडी दान हरि ओम नमो नम आमुख्य हरि ओम नमो नम आमुख्य आमुके हरि ओम नमो नम आमुके आमुके हरि ओम पिता नाम ने प्रेतात्मा नाम ने पिता नाम श्री राजकुमार जी नाम से हरि ओम नमो नम आमुके आमुके प्रेतात्मा नाम ने हरि ओम राजेश कुमार जी नाम से हरि ओम नमो नम आमुके गोत्र नाम ने बगन गोत्र पन्न हरि ओम नमो नम बगन गोत्र पन्न हरि ओम मनसाई गई है पूजनीय स्वर्गीय राजकुमार जी दे चरणा च निवास करो आपकी पिंडी आपके दादे के नाल मिनसाई गई है उन्होंने नाम बोलो गोत्र का नाम बोलो अपने परदादा ये नाम बोलो उन्होंने चरणा च जाके निवास करो मेरी जी वासना पूर्व दिशा ब्रह्मा जी के आपकी पिंडी जा मिले ये जीवात्मा आपकी पिंडी पश्चिम दिशा विष्णु जी के जा मिले ये जीवात्मा आपकी पिंडी उत्तर दिशा सदा शिव के जा मिले तकिया पृथ्वी चरणों वर्तमाने नाना नानी के वंश में ताऊ चाची के वंश में बहन बुआ के वंश में अड़ोस में पड़ोस में मित्र प्यारा गली का मोहल्ले का नदी में डूब कर मर गया हो भयानक दुर्घटना से मर गया हो भयानक रोग से मर गया हो अकाल मृत्यु को जो भी प्राप्त हुए हैं घर के परिवार के बाहर के यदि कोई हमसे रुष्ट होकर पिंड की इच्छा करता हो हे आतृप्त आत्मा प्रेत आत्मा नाग स्वरूपी काल स्वरूपी देव स्वरूपी जो भी हमारे खानदान में हैं आप सभी के निमित्त पिंड दान हमारे हाथ से उन सभी औत प्रेत भूले भटके पितरों के नाम पिंड दान पिंड दान पिंड दान ओम हरि ओम सर्वोपिंडोपरि हरि ओम नमो नम अक्षतानं चे समर्पयामि सर्वोपिंडोपरि अक्षतानं चे समर्पयामि हरि ओम चे समर्पयामि तामूलं चे समर्पयामि हरि ओम सर्वोपिंडोपरि पुष्पाणि चे समर्पयामि सर्वोपिंडोपरि पुष्पाणि चे समर्पयामि मातलोके भूमये शान्ति शान्ति नमो नमः मातलोके भूमये शान्ति शान्ति नमो नमः बोलो ओम मन द्वारा किए गए पापों की
शांति के लिए श्वेत सरसोदा। हरिओम नमो नम द्वारा किए गए पापों की शांति के लिए श्वेत सरसोदान। हरिओम नमो नम जो इंद्रलोक शांति ही शांति नमो नम। हरिओम नमो नम शरीर द्वारा किए गए पापों की शांति के लिए हरिओम जौदान। हरिओम नमो नम नमो नम हरिओम नमो नम। हरिओम नमो नम ओम हरिओम काले तिल। हरिओम नमो नम मुख द्वारा किए गए पापों की शांति के लिए हरिओम तिल दान। हरिओम नमो नम किला कुंजनी नाम में। हरिओम नमो नम प्रेत आत्मा शांति निमित्त। हरिओम नमो नम नमो इसका चल। हरिओम नमो नम दक्षिण दिशा नेत्र कोणे धर्मराज स्थाने भूत प्रेत पचास यम शक नील सर्व रोग विराजमान ने दक्षिण दिशा पितृ लोक शांति शांति नमो। जो दक्षिण दिशा है दक्षिण दिशा पितृलोक शांति देवलोक सोने का दिया चांदी की बाती हे दिए तो उस जीवात्मा का धर्म का साक्षी हे दिए उस जीवात्मा को यम लोक में पितर लोक में भूत लोक में उस जीवात्मा को अंधकार से प्रकाश की ओर ले जाना उस जीवात्मा को रास्ता दिखाना। जीवात्मा निमित्त दिया दान काफी तो बड़ा रखी उन्होंने मंजे वाली कर दी ना हाथ अपना ओम दिया दान बोलो हे जीवात्मा आप दे निमित्त दिया दान ओम हरि ओम नमो नम गौष्णानम चे समर्पयामि ओम गौष्णानम चे समर्पयामि गौष्णानम चे समर्पयामि ओम गौष्णानम चे समर्पयामि बोलो हे गौ माता देवेश्वरी बड़े लंबे चौड़े यम मार्ग विच शोक ते संताप दियां लहरां दे नाल दुखी होए हुए असां लोकां दी रक्षा करन वाली गौ माता आपको आपका दान बतावी नदी को पार लगाउन वास्ते करन जा रहे हैं। ब्रह्मा उस जीवात्मा दे पीछे हों ब्रह्मा उस जीवात्मा दे अगे हों बतावी नदी को पार लगा दी। ओम जीवात्मा नमित गौ ओम हरि ओम छेजा करम समय हरि ओम नमो नम छेजा करम समय हरि ओम नमो नम मां सर्वेंद्र नमो नम शांति खड़े अदर दान रजाई दान पांच पात्र दान फल दान मिष्ठान दान युति जोड़ा दान वस्त्र दान पिंड दान गौ दान कुजिया दान एक लख कपड़ा रूप समान। ये जो वस्तुआं आपने निमित्त दान कीतियां हन अपनी मित अनुसार दान कीतियां हन ये आपनू देव लोक दे विच पितर लोक दे विच यम लोक दे विच भूत लोक दे विच आपनू संपूर्ण छेजा आप जी की सहायता करे। ओम जीवात्मा शांति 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 रक्षा मानसन मानसरो जीन वद्यो विराजा तीन ता ध्यान में
रक्षा मान सम्मान सुन जीन बद्यो विगाजा तीन तान धन रक्षा मान सम्मान सुन जीन बद्यो विगाजा तीन तान धन रक्षा मान सम्मान सुन जीन बद्यो बलिदाजा तीन तान धन रक्षा मान सम्मान सुन जीन बद्यो बलिदाजा तीन तान धन रक्षा मान सम्मान सुन जीन बद्यो बलिदाजा तीन तान धन रक्षा मान सम्मान सुन जीन बद्यो बलिदाजा तीन तान धन रक्षा मान सम्मान सुन जीन बद्यो विराजा तीन तान हम रिक्षा मान सम्मान श्रम जीन बद्यो बलिराजा तीन तान हम रिक्षा मान सम्मान श्रम जीन बद्यो विराजा तीन तान हम रिक्षा मान सम्मान श्रम जीन बद्यो बलिराजा तीन तान हम रिक्षा मान सम्मान श्रम जीन बद्यो ओम भूभुव स्वरो भुवनानि पृथ्वीव वर्मा तस्तै मन्ना दामन्ना शायात देह ओम उद्बुद्धे स्वाग्नेः प्रतिजाग्रहीतमिष्टा पुत्रे सम्मयं च अस्मिन् सधति ओम आयंत इदमयात्मा जात वेदस्ते ने दस्यावरहस्य चेतावर्धया चाश्मान प्रजया पशु विर्धम्या वर्चसि नाना भेद समीधयो स्वाहा इदमग्नाय जात वेद से धन्नाम ओम तंत्वा संभृगो अंगिरो रितेन वर्धयामसि प्रहाच चोचाया विष्टे स्वाहा इदं जात वेद से धन्नाम ओम तंत्वा संभृगो अंगिरो रितेन वर्धयामसि प्रहाच चोचाया विष्टे स्वाहा इदं अंगिरिषे इदन्नवम इन चम्मच की ओर पानी जो स्वाहा के ना आगे रख लो दो आगे चम्मच ले पीछे मोदी दे वाली पीछे अस्य चेत वर्धया चाश्मान प्रजया पशुर गम्य वर्चसे नाना धेन समीधयो स्वाहा इदमग्नाय जातवेद से धन्नामं ओम आयंत इदमयात्मा जात वेदस्ते ने यस्यावर्धस्य चेतावर्धया चाश्मान प्रजया पशुविर्गम्या वर्चस्ते नानाधीन समीधयो स्वाहा इदमग्नाय जातवेद से धन्नामं ओम आयंत इदमयात्मा जात वेदस्ते ने दस्यावर्धस्य चेतावर्धया चाश्मान प्रजया पशुविर्गम्या वर्चसि नानाधीन समीधयो स्वाहा इदमग्नाय जातवेद से धन्नामं ओम आदित्ये अनुमन्नेहि स्वाहा ओम सरस्वती अनुमन्नेहि स्वाहा गाय दिव्यो गंधर्वा के तपु के तन्ना पुनान्तु वाचस्पति चन्ना स्वधतु स्वाहा बिल्कुल सेंटर दे विच बचाले दो चम्मच की ओदे ओम के स्वाहा इदम सोमाहे इदम नामम एक चम्मच पत्ती मेरे बाबू दल की बिचनिया लकड़ दे ऊपर ओम इंद्राये स्वाहा इदं इंद्राये धन्नवम ओम प्रजापते स्वाहा इदं प्रजापते धन्ना स्वाहा ओम ज्योतिर सूर्य सूर्य ज्योति स्वाहा ओम सावित्रा सजो ऋषिन्द्रवत्या सूर्यो वेतो स्वाहा ओम अग्नर ज्योति ज्योतिर अग्नर स्वाहा ओम अग्नर वरिचो ज्योति वर्चा स्वाहा ओम स्वाहा
ओम सजो देवेन सवित्रातजो रातेन्द्रवत्या युषाणो अग्नरवेतो स्वाहा। ओम भूलग्नाय प्राणाय स्वाहा। इदमग्नाय प्राणाय धन्नमम। ओम स्वरादित्याय व्याणाय स्वाहा। इदमादित्याय ओम यामि दाम देवगणा पितर सत् उपासते तया माम त्यमीता विनम करू स्वाहा। ओम विश्वाणि देव सवित्रम दुरतानि परासुवा यद्वद्रम तन्नायासुव स्वाहा। ओम अग्नाय सुपरात् स्वाहा। ओम भूर्भुव स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नाम प्रचोदयात् स्वाहा। ओम तरियं मकं जजामहे सुगन्धिं पुष्टिवा। ओम ब्रह्म वाल्मीकाय नमो नम स्वाहा। ओम ब्रह्म वाल्मीकाय नमो नम स्वाहा। ओम ब्रह्म वाल्मीकाय नमो नम स्वाहा। बीजे रखो सामग्री एक अवधि ले लो बस आचार्य। ओम नमो शंभवाय च मयोभवाय च नमो शंकराय च मयूस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च स्वाहा। पद जोड़ो। नमस्कार कल्याण स्वरूपम। नमस्कार हो प्रभु अनुपम। नमस्कार सुखों के दाता। नमस्कार हो ईश विदाता। नमस्कार शांति भंडारा। नमस्कार सोमवार हमारा। नमस्कार सोमवार हमारा। नमस्कार सोमवार हमारा। बोलो भगवान वाल्मीकि महाराज की जय। बोलो यज्ञ भगवान की जय। बोलो अपने अपने गुरु महाराज जी की जय। नमः ओम इंद्राय स्वाहा। इदम इंद्राय इधन नमम। अध्याकरम अग्नेहि सृष्ट कृतां विद्यां सर्वसोहुतं तर्वप्राचिता हुतीनां सर्वकामना नत्समर्थयो स्वाहा। इदं सृष्ट कृते इदं नमम। फिर दो चम्मच की ओरे। ओम अग्नाय स्वाहा। ओम सोमाय स्वाहा। ओम पूर्णमधा पूर्णमिदं पूर्णादिन्दुच्यते पूर्णस्य पूर्णमाधाय पूर्णमेव वशिष्यते स्वाहा। लास्ट वाली सारी सामग्री पा दो। ओम महा सर्वम वै पूर्णम स्वाहा। तो जी चम्मच बाहर कर लो। हाँ जी चम्मच के नीचे रख दो। चारों पास घुमा के ओम बसो पिस्तमति हुंकार मान के ऊपर लाए सिर के ऊपर। ओम बसो पिस्तमति सस्य धारम काम भिक्षाम सर्वभावना पूर्णम नत समधायो स्वाहा। विश्व देवता तर्पयामि स्वाहा।
ओम विष्णुदेव प्रत्यामी स्वाहा। पुकार इंद्रापुरी पताल में तेरी हो रही जय जयकार। वाल्मीकि रामायण भाषा तीन लोक भरपूर राखा। सिद्ध मुनीश्वर गण गावते वेद पुराण। शिव जी भये कैलाश में किया पार्वती का ध्यान। जगे ज्योति ते निर्मली पूरण किया विश्राम। लख 84 मेदनी पावे पद निर्वाण। अमर लोक वैकुंठ में इच्छा रही न कोई तन की जय। सर्वे भवन्तु सुखिना सर्वे सन्तु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् आपदे रास्ते दे खर्च वास्ते आप दे निमित्त दान की तरह दे जो भी तुसी कमाएगा रादानी करके खर्च करके ओम कौन चिटम काकश प्रेत मोक्ष वास्ते काकश निमित्त भोजन दा क्रिया सं इस सिकर को फिर रखते हैं इसमें पूरा मान लो जिस तरह पिता जी को मैं करते हैं उसी में ध्यान करते हुए मान लो इसके लिए पिता जी को नहीं निराकार सदारे सिद्धि
दुआ को सिमरन करे शुद्ध आत्मा होए की नामों में भरा सब नामों का सारे ब्रह्मवर्ण की नाम सृष्टि में हुआ प्रथम विस्तार उपजत जो ओरे शांति पाए आत्मा चितना हुए कठोरे प्राणी ब्रह्म वाल्मीकि के वजन में मातर तू देर लगाए क्या जाने इस सांस में प्रभु नाम समझ में आए अवसर पीता जाए फिर पछताए क्या बने शक्ति रहना जाए अंत समय जो जीव जो ब्रह्म वाल्मीकि का धरते ध्यान वह पावत परम पद को जय निश्चय कर जाने मन को जो ब्रह्म वाल्मीकि जपे जो कोए प्रातः और साया समय दुख नहीं पावे सो आस उसके पाप हरण सब ज्ञान अवन से नास जब तक ब्रह्म वाल्मीकि को ना जपते है जो संतन के नींद मानव ब्रह्म वाल्मीकि से ने करे सस्ते मन शुभम में अति नाम पावन में पावन एक नाम ब्रह्म वाल्मीकि का नाम ब्रह्म से जन तक सकल जन माया के ही काम सत्य सत्य पुण्य सत्य है एक ब्रह्म वाल्मीकि नाम श्वासों का विश्वास नहीं कब हो जाए विराम अब से ही जपते रहो ब्रह्म वाल्मीकि का नाम
प्रतिदिन प्राणी ब्रह्म वाल्मीकि का नाम सुनो श्रवण से नित ही पूरण हो सब काम। जग के सुख सब दुख है रोग शोक के धाम चिदानंद में एक धन ब्रह्म वाल्मीकि प्रिय नाम। तिस ही मोमिन ब्रह्म वाल्मीकि की दुनिया टोयाम। प्रेमन देर न कीजिए जपो ब्रह्म वाल्मीकि का नाम। जाके प्रताप से मिटते हैं मन के सब दुष्काम। ब्रह्म वाल्मीकि नाम जपे जो पते है सर धाम। ब्रह्म वाल्मीकि नाम प्रभु नाम है कहते ग्रंथ पुराने। दूजे गुण नाम वाचक सभी यह सत्य परमाने। नित्य निरंजन ब्रह्म वाल्मीकि का मन में ध्यान लगा ब्रह्म ज्योति सकल संसारे। कर्मों का फल देखते हैं वही वाल्मीकि करता रे। बिने करे केवल यही ब्रह्म वाल्मीकि नाम हरारे। हे मानव भज प्रेम से मिलेगा मोक्ष द्वारे। हे मानव भज प्रेम से मिलेगा मोक्ष द्वारे। जो बोले सो ग्रह भगवान वाल्मीकि। जोगी अपनी संसार की यात्रा पूरी करके प्रभु चरणों के बीच अग्रज हैं। जिस समय परम पवित्र आत्मा राज ऋषि हरीश देवी चक्रवर्ती सम्राट जदों राज ऋषि हरीश देवी के मन के विच संसार के प्रति वैराग्य की भावना उदय हुई तो राज ऋषि हरीश देवी ने धन दौलत राज पाठ सब अपने पुत्र को देके स्वयं मोक्ष की प्राप्ति वास्ते मन दे विच प्रण किया कि मैं जीवित शरीर के नाल मोक्ष प्राप्त करना है। जब इस तरह की भावना राजा हरीश देवी के मन के विच उदय हो गई तो राजा हरीश देवी अपना संपूर्ण धन दौलत राज पाठ स्वयं त्याग के जंगल के विच परम पवित्र ब्रह्मज्ञानी त्रिकालदर्शी ऐसे ऋषि मुनि की खोज करने लगा कि जिससे मार्गदर्शन के नाम उसका संसार के विचों उधार हो जाए। ऐसे महापुरुष संसार के विच जन्मे ही होते हैं जेडे सानू आत्मा के परमात्मा का ज्ञान करवाते हैं। जदों सानू आत्मा के परमात्मा का ज्ञान हो गया तो साडा जीवन साडा जन्म लेना इस संसार के विच सहारे अते जब तक सानू ज्ञान नहीं होता तब तक साडा ये मानव तन बिना रोशनी के एक दीवा है। बिना रोशनी के बिना लो दे एक दीवा है जो सिर्फ अंधकार ही देख रहा है रोशनी नहीं देख रहा।
रोशनी उस समय उसको दिखाई देती है जिस समय उसको ज्ञान की प्राप्ति हो जाए। ज्ञान की प्राप्ति उस समय होती है जदों सानू कोई तत्व ज्ञाता संपूर्ण वेदा के ज्ञाता अंतर्मुखी ज्ञान के नाल साड़ी आत्मा की तृप्ति करते हैं तदों सानू ज्ञान की प्राप्ति होती है। जिस समय वो ज्ञान की प्राप्ति हो जाती है तो साड़ा जीवन सार्थक हो जाता है। सार्थक सारे जीव जंतुओं में इको जे व्यवहार होते हैं, वह भी खाते हैं, पीते हैं, सौते हैं, जागते हैं, पर जे ज्ञानवान होंगे वो मानुष होंगे, जेडे ज्ञान तो बगैर होंगे वह पशु होंगे। ज्ञान तो बेले नूं तां सवेरे मन नूं तरसाउंदा है, दुपहर वेले भुख दुखी करती है, रात वेले बाकर जेकर असीं ज्ञान की प्राप्ति ना कीती तां साडा की शरीर ते पशु शरीर दे विच कोई अंतर नहीं, कोई फर्क नहीं, दोनों इक्को ही हन। इह ज्ञान सानूं मिलिया कि 6 महीनों का रिखी बालक जब माता के पेट के अंदर उल्टा लटक रहा सी तां उस वेले सानूं ज्ञान की प्राप्ति होंदी है। परम ज्योति की प्राप्ति होती है। जन्म मरण के बीच की अवस्था का नाम जीवन, मृत्यु के उपरांत शरीर को कोई चलाता है तो उसके पीछे उनकी मान्यता रहती है और कोई उसे काटता है, बाया जाता है या गंगा जी में जल प्रवाह कर दिया जाता है। जैसा जिसका धर्म हो उस धर्म के अनुसार इस शरीर की क्रिया की जाती है और मरने के बाद 3 प्रकार की प्रक्रिया होती है। पहली प्रक्रिया मुक्ति की अवस्था और एक आत्मा से दूसरा शरीर धारण किया नहीं किया और तीसरी अवस्था वह है कि जब आत्मा शरीर धारण कर लेती है। यह जीवन चक्र जिसका वर्णन ऊपर किया गया अब हर अवस्था का विश्लेषण करने की आवश्यकता जो भी सुनता कि जैसा भी कर्म करें वो हमारे ऊपर निर्भर करता है, लेकिन फल पाने के लिए हम परमात्मा के अधीन है। मानव द्वारा किए गए कर्मों का फल का मिलना निश्चित है, परंतु मानव को ये मालूम नहीं कि फल कब कितना किस रूप में मिलेगा। कर्म करने के बाद जब उसका फल भविष्य में हमें मिलता है तो उसे हम कहते हैं कि कर्मों का फल है, जो आज तक ना कोई जान सका ना कोई बता सका। हमारे पूर्व जन्मों का कारण हमारे कर्म बंधन, जब तक हमारे कर्म अच्छे बुरे होते रहेंगे तो हमारे पुण्य और पाप की संरचना होती रहेगी और जब पुण्य पाप को भोगने के लिए हम शरीर धारण करना पड़ेगा हमारे सुख दुख हमारे पुण्य का नाश करेंगे और हमारे सुख हमारे दुख भोग हमारे पापों का नाश करेंगे। एक बात ध्यान देने योग्य ये है कि पाप पुण्य का खाता कभी बराबर नहीं होता, यानी पाप या पुण्य तो अलग अलग दुख सुख के रूप में हमें भोगने पड़ेंगे। हमारे पाप पुण्य की सृजना जब होनी बंद हो जाएगी तो हमारा भावी शरीर का जन्म का कारण ही समाप्त हो जाएगा। पाप पुण्य का निरंतर श्वास ले रहे हैं हम, पल के निरंतर उठ रही है गिर रही है, लेकिन उस क्रिया के कर्ता पल का ना तो हमें बोध है ना हमें ज्ञान है और ना हम उस क्रिया को करने का प्रयास करते हैं। यानी क्रिया जब हमारा स्वाभाविक हो जाएगी तो कर्ता पल के भाव का सर्वतः आलोक हो जाएगा। यह समझना कठिन है, मृत्यु के उपरांत इस शरीर तो यहीं पर छूट जाता है तो हमारे पाप पुण्य भोगने के लिए हमारी आत्मा कहाँ रहती है, हमारे प्राण निकलकर कहाँ चले जाते हैं। जो प्राण निकलकर गए वे आशरीरी अवस्था, उस प्राणों के साथ हमारे पाप पुण्य भी चले गए। ये पाप पुण्य उसी प्रकार साथ जाते हैं जैसे हवा बहती है और जिस स्थान से हवा होकर चलती है उस
लेकिन उसे देख नहीं पाते, तो उसी सुगंध गंध में ना तो हवा का रूप न है। ठीक उसी प्रकार इस शरीर में जब प्राण आए तो हम जिंदा वरना बेकार। प्राण आने के उपरांत इसका उपयोग करने में हम पूरा हाथ पैर पूरा लिंग जीवा अनुभव करने के लिए पांच ज्ञान इंद्रियां आंख कान रसना कान स्पर्श और त्वचा इन सभी इंद्रियों से संचरित करने के लिए मन बुद्धि की दी गई। तो बुद्धि का काम जानना मन का काम मानना। इन सबसे ऊपर हमारा स्वभाव प्रकृति जो इन सभी इंद्रियों से परे इतने उपकरण देने के बाद हम इनसे हर काम करते समय स्वतंत्र यानी हम अपने सभी उपकरणों को चाहे अच्छे कर्मों में लगाएं चाहे बुरे कर्मों में इनसे कुछ करें या ना करें तो भी संभव नहीं, क्योंकि शरीर को भूख लगती रहती है, शरीर को निद्रा की अवस्था अपने आप आती रहती है, शरीर को भय लगता रहता है और शरीरी क्रियाएं स्वाभाविक होती रहेंगी। इस प्रकार हमने ये बताने का प्रयास किया कि हम काम करने में पूर्णता स्वतंत्र हैं और लेकिन फल पाने में हम परमात्मा के अधीन। कई बार तो फल तत्काल मिलता है तो कई बार कुछ समय लगता है। ऐसी अवस्था जब आती है तब पुराने पाप पूर्ण भस्म हो जाते हैं, नदी समुद्र में भी हो जाती है, फिर उसका कोई नाम नहीं रहता, कोई अस्थि तत्व नहीं रहता और ये अवस्था मरने के उपरांत पुनर्जन्म के पहले की है। इस अवस्था को कोई भीत कहता है, कोई प्रेत कहता है आदि नामों से जानते हैं। तीसरी अवस्था पुनर्जन्म की। इस अवस्था में अपने पुनर्जन्मों में सीमित पाप पुण्य को सूक्ष्म रूप में ले द्वारा इंद्रियों से सृष्टि की दृश्य के बारे में जानने में भोग साधनों को बिताने में अपना सारा जीवन व्यतीत कर देता है। वह अपने को पूर्ण रूप से बहुमुखी बना देता है। परिणाम क्या होता है? वह जिसे आतृप्त जैसे संसार में आतृप्त आया और वैसे ही संसार से चला गया। अपने जीवन में आने वाली जिस जिस प्रकृति को वह अपना कहता है, जिस वस्तु को वह अपना कहता है, वह सभी यहीं पर रह जाती है। अंत में झूठा संतोष करके संसार से चला जाता है। हमारे देश में आध्यात्मिक मनुष्यों ने अपने तन साधनों द्वारा मन की खोज की और अनंत के स्रोत्र वास्तव में हमारे अंदर ही है। जब तक हम अपने मूल को नहीं पहचान लेते, अपनी आत्मा को नहीं पहचान लेते, इस बाहर की आना असत्य पदार्थों में जब उस परमात्मा को हम खोजते हैं, अंत तक मृग आकाश रूपी पर्दे पर संसार रूपी मिथ्या दृश्य को प्रकाशित करने वाला कुंज का स्त्रोत्र आपके अंदर है और आपके अंदर बैठा देकर इनके सहारे स्वयं सब कुछ देख रहा है। तो फिर सोचे कि मैं कौन हूं और मैं कहां से आया हूं। जो इस नाशवान देह के अंदर हृदय में बैठकर कानों से सुनता है, त्वचा से स्पर्श करता है, नेत्रों से देखता है, वाणी से बोलता है, हाथों से काम करता है और पैरों से चलता है, जना इंद्रियों से सृष्टि की रचना करता है, गुदा से मल त्यागन करता है, यह जीव आत्मा जीव ईश्वर का ही अंश बताते हैं। तत्व ज्ञान का जिज्ञासु प्रकाश रूपी ज्ञान की ओर उन्मुख रहता हुआ सत्य पर पहुंचकर सत चिकित्सा इसको ये भी पता नहीं लगता है कि बेला बीतता जाता है, मेरी उम्र खत्म होती गई है, हवा नु रोकिया जा सकता है, आसमान दे भावे टोटे किते जा सकते हैं, उम्र की कड़ी किसी तरह भी नहीं रोकी जा सकती, काल बड़ा बलवान है,
ਉਹ ਸੁਮੇਰ ਪਹਾੜ ਨੂੰ ਤੋੜ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਧਰਤੀ ਨੂੰ ਸਾੜ ਸਕਦਾ ਹੈ ਅਤੇ ਭਲੇ ਦੀ ਸਰੀਰ ਦੀ ਕੀ ਤਾਕਤ ਜੋ ਉਸਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਟਿਕ ਸਕੇ। ਹਾਂ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਇਸਤਰੀ ਹੈ, ਇਹ ਮੇਰਾ ਧਨ ਹੈ। ਆਦਤ ਆਖਦਾ ਆਖਦਾ ਕਾਲ ਦਾ ਬੱਬਰੂ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੁਕਾ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਇਨਸਾਨ ਸਾਰੀ ਉਮਰ ਇਹੋ ਆਖਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰ ਲਿੱਤਾ, ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਵਿਚਾਰ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਕਾਲ ਭਗਵਾਨ ਝੱਟ ਪਕੜ ਕੇ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਨ। ਸਾਰੇ ਮਨਸੂਬੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦੇ ਹਨ। ਮੌਤ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦੀ ਕਿ ਇਸਨੇ ਫਲਾਨਾ ਕੰਮ ਜ਼ਰੂਰੀ ਕਰਨਾ ਸੀ। ਇਸ ਲਈ ਬ੍ਰਿਧ ਉਮਰ ਜਦੋਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਹ ਤਾਂ ਇਸ ਨੂੰ ਆਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬਸ ਹੁਣ ਤਿਆਰੀ ਕਰ। ਅੰਤ ਮੌਤ ਦੇ ਸਿਪਾਹੀ ਇਸਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ, ਰੋਗਾਂ ਦੇ ਸਿਪਾਹੀ ਇਸਦੇ ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਚੱਕਰ ਲਗਾਉਣ ਲੱਗ ਪੈਂਦੇ ਹਨ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਚੰਗੇ ਕਰਮ ਹੀ ਉੱਤਮ ਹਨ। ਚੰਗੇ ਕਰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਮੋਕਸ਼ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਗਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਸਾਨੂੰ ਤਪ ਸਾਗਰ ਤੋਂ ਪਾਰ ਹੋਣ ਵਾਸਤੇ ਗਿਆਨ ਦੀ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਜੋ ਬੋਲੇ ਸੋ ਨਿਰਭੈ, ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਮੀਕਿ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਜੈ। ਪਰਮ ਪਵਿੱਤਰ ਆਤਮਾ ਸਵਰਗੀ ਸ਼੍ਰੀ ਰਜੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਜੀ, ਬੱਗਨ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਆਪਣੀ ਸੰਸਾਰੀ ਯਾਤਰਾ ਪੂਰੀ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਭੂ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਬਿਰਾਜੇ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿਮਿਤ ਦੂਰੋਂ ਨੇੜੋਂ ਆਈ ਹੋਈ ਸੰਗਤ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਉਸ ਸੰਗਤ ਆਤਮਾ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰੀਆਂ ਲਵਾਉਣਗੇ। ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੇ ਕਾਰਿਆਰਤ ਸੀਗੇ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਇੱਕ ਬਹਾਨਾ ਹੀ ਬਣਿਆ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਹਾਰਟ ਦੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋਈ, ਨਾਲ ਹੀ ਜਾ ਕੇ ਸਟੈਂਟ ਪਵਾਇਆ, ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਹੀ ਚਲਾਉਣਾ ਕਰ ਗਏ। ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਬਹੁਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਜੋ ਬੈਸਟ ਪੋਸੀਬਲ ਸੀਗਾ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਲੇਕਿਨ ਕਾਲ ਦੇ ਕਰੂਰ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਚਾ ਨਹੀਂ ਸਕੇ। ਰਾਜੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਸਾਡੇ ਭਾਈ, ਅਜੇ ਕੁਮਾਰ ਰੱਜੂ ਜੀ MC ਵਾਈਸ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕੌਂਸਲ, ਔਰ ਸ਼੍ਰੀ ਰਾਕੇਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਔਰ ਸ਼੍ਰੀ ਰਵਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਦੇ ਭਾਈ ਸਨ। ਬਹੁਤ ਹੀ ਮਿਲਵਰਤਣ ਵਾਲੇ, ਬਹੁਤ ਹੀ ਸਰਲ ਸੁਭਾਅ ਦੇ ਔਰ ਸੇਵਾ ਕਰਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਨਿਭਾਉਂਦੇ ਸਨ। ਔਰ ਇਸ ਪਰਿਵਾਰ ਨੇ ਜਿੰਨੀ ਮਿਲਵਰਤਨ ਸਮਾਜ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸੇਵਾ ਸਮਾਜਿਕ ਕੰਮਾਂ 'ਚ, ਧਾਰਮਿਕ ਕੰਮਾਂ 'ਚ ਜਿੰਨਾ ਮਿਲਵਰਤਨ ਵਧਾਇਆ ਹੈ, ਉਹ ਅੱਜ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਸਮੂਹ ਹੈ ਉਸ ਗੱਲ ਦਾ ਪ੍ਰਮਾਣ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ, ਮੌਜੀ ਸਾਹਿਬਾਨ ਨੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ ਪ੍ਰਤੀ ਆਪਣੀ ਸੰਵੇਦਨਾ ਪ੍ਰਗਟ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਸ਼ਰਧਾ ਦੇ ਫੁੱਲ ਅਰਪਿਤ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਇੰਨਾ ਸਮਾਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਮੈਨੂੰ ਹੁਕਮ ਵੀ ਹੋਇਆ ਕਈ ਭਾਈਆਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਬੋਲਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਮੇਂ ਦੀ ਮਰਿਆਦਾ ਨੂੰ ਦੇਖਦੇ ਹੋਏ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ, ਸਿਰਫ 2-3 ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਹੀ ਸਮਾਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਸਥਾਵਾਂ ਨੇ ਸ਼ਰਧਾ ਸੁਮਨ ਅਰਪਿਤ ਕੀਤੇ ਹਨ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਪੜ੍ਹ ਦਿੰਦਾ। ਸ਼੍ਰੀ ਗੇਜਾ ਰਾਮ ਜੀ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਸੈਂਟਰਲ ਵਾਲਮੀਕਿ ਸਭਾ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਔਰ ਜਨਰਲ ਸੈਕਟਰੀ ਪੰਜਾਬ ਪ੍ਰਦੇਸ਼ ਕਾਂਗਰਸ ਕਮੇਟੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਆਦਿਨਾਥ ਸ਼ਿਵ ਮੰਦਰ ਕਮੇਟੀ ਰਜਿਸਟਰਡ ਕੁਟੀ ਪਾਠਸ਼ਾਲਾ ਦੀਵਾਨਾ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ, ਸ਼੍ਰੀ ਸਨਾਤਨ ਧਰਮ ਸਭਾ ਰਜਿਸਟਰਡ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ, ਲੰਗਰ ਕਮੇਟੀ ਸ਼੍ਰੀ ਹਨੂੰਮਾਨ ਮੰਦਰ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ, ਰਜਿੰਦਰ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਸ਼ਿਵ ਸੈਨਾ ਬਾਲ ਠਾਕਰੇ, ਸ਼੍ਰੀ ਜਗਦੀਸ਼ ਕਥੂਰੀਆ ਜੱਗੀ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅੱਜੂ ਜੀ ਦੇ ਬਹੁਤ ਹੀ ਬੜੇ ਭਾਈ ਦੇ ਤੌਰ 'ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸੰਬੰਧ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਵੀ ਸ਼ਰਧਾ ਸੁਮਨ ਅਰਪਿਤ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਸ਼੍ਰੀ ਮਹਿੰਦਰਦੀਪ ਜੀ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਜੈ ਭਵਾਨੀ ਸੰਕੀਰਤਨ ਮੰਡਲ, ਸ਼੍ਰੀ ਤੇਜਪਾਲ ਜੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਹਰੀ ਦਰਸ਼ਨ ਸੰਕੀਰਤਨ ਮੰਡਲ, ਸ਼੍ਰੀ ਮਨੋਜ ਉੱਪਲ ਜੀ
एमसी श्री पप्पू कल्याण जी, एक्स प्रेसिडेंट म्यूनसिपल काउंसिल मालेरकोटला, डॉक्टर सूरज सैनी जी, श्री सचिन कुमार जी एमसी, श्री इकबाल फौजी जी प्रेसिडेंट म्यूनसिपल काउंसिल, इन्होंने नाल सारे ही म्यूनसिपल काउंसिलर साहबान, इन्होंने भी खराजे अकीदत पेश की है जाने वाली आत्मा के प्रति। मैं परिवार वालों इन्हें सारे संस्थावां का सारे साहबान का बहुत धन्यवाद करता हाँ। मैं 2 मिनट लिए बेनती करांगा कि श्री प्रेम कुमार जी गागड़, एक्स प्रेजिडेंट म्यूनसिपल काउंसिल नापा, 2 मिनट लिए श्रद्धा सुमन अर्पित करें। गुरु प्यारी सत्संग जी, भगवान वाल्मीकि जी गढ़ पहलती है। गुरु प्यारी सत्संग जी, अज आप बहुत ही रिश्तेदार दोस्त मित्र भैन भरा सारिया सियासी पार्टियां सारे राजनीतिक लोग, अफसर साहबान, वकील साहबान, डॉक्टर साहबान, बड़ी गिनती में रिश्तेदार राजेश कुमार जी मेरे रिश्ते भांजे से, बहुत होनहार बच्चा सी, और उन्हें मेरे भनोईया राजकुमार जी के मरण तो बाद अपने चार भैन भाइयों को अपने बच्चों की तरह मुट्ठी च रखा। 3 भरा भैन, मेरी भैन पिछो देवी, जो कि चारे भरा अपनी माता के बहुत आज्ञाकारी हैं। पिछे नाभे साड़ी भैन ने अखा का ऑपरेशन कराया, चारे भरा बारी बारी अपनी माँ की खबर में जाते थे। ये लैक बच्चे हैं, और जेस कुमार का काटा जिथे मलेरकोटले की सारी धार्मिक जथेबंदियां, सियासी पार्टियां, महला निवासियों को घाटा पै उत्थे नाभे पाली परिवार, गागर परिवार को भी बहुत ज़्यादा घाटा पै है। यह शख्सियतां बहुत ही घट हो मरना जमना, मेरे तो पहला स्टेट शक्ति साहब ने कहा यह भगवान के हाथ में है। जो इंसान पैदा होता है उदों ही बेमाता उसके हाथ में ले लेंदी है। समा स्थान कारण उन्होंने प्यार के सदके साड़ी समाज के गिरजा राम जी वाल्मीकि लीडर, पप्पू कल्याण जी, होर भी बहुत बड़े बड़े लीडर पंजाब से आए, मेरे बड़े भाई साहब मंगत राम बाली जी, लीलू राम जी, वेद प्रकाश बाली जी, बाली परिवार उन्होंने बेटा मंगत राम जी का वकील है, इन्होंने नानके भी बहुत पढ़े लिखे हैं, लीलू राम जी का मामा उन्होंने बेटा भी सरकारी वकील है। सो मैं अपनी वालों और वाल्मीकि सभा वालों इस परिवार का दुख साझा कर रहा, क्योंकि मेरे इन्होंने पिता जी मामा जी सन फ्रांसी दास, इन्होंने राज जी के पिता जी के दादा जी अंजू जी के, अंजू जी का प्यार सत्कार देख के इन्ना मन खुश होया कि मेरे अजीत अगर अजीत जी तो परमात्मा को अचन चे अपनी इस जिंदगी गलती होगी तो माफ करना, अपने चरणों की गवा देना, इन्ना कहता हम अपनी जगह लेना है। ओम शांति, ओम शांति। समाज सेवी केसर सिंह जी भुल्लर के भरा सरदार बलविंदर सिंह जी की पिछले दिन ही मौत हो गई सी, जिन्हों का भोग ऐतवार 1 अक्टूबर को गुरुद्वारा साहब पिंड भुल्लरां विखे पवेगा। भोग का टाइम 12 से 1 बजे तक। इन सारिया संस्थावां तो इलावा श्री नवल चौधरी जी, सुनील किंगर जी, परम जी, अजू जी के होर दोस्तों वालों भी श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए हैं। लोहा बाजार व्यापार मंडल डिस्ट्रिक्ट मलेरकोटला, मैडम रजिया सुल्ताना जी कैबिनेट मिनिस्टर पंजाब, उन्हां वालों भी श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए हैं। उन्हां वालों सरदार दलवारा सिंह जी ते मोहम्मद तारिक साहब पीए साहबान इतने मौजूद हैं, और जनाब मोहम्मद बशीर साहब एमसी वो मैडम वालों श्रद्धा सुमन अर्पित करेंगे। 2 मिनट लिए उन्होंने बेनती है। अज की शोक सभा में पहुंची सोच संघ संगत जी, वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरू जी की फतेह। बहुत ही अज अफसोस वाला दिन है, आप सारे बहुत ही गंभीर गावना इतने मन नाल एकत्र होए हाँ, क्योंकि अज साडे भरा राजेश कुमार जी साडे दरम्यान नहीं रहे, जिहड़े कि बहुत ही सेवा भावना वाले इंसान सन, म्यूनसिपल कमेटी विच मुलाजम सन, आप सारे का उन्होंने बाहर रहता सी, हमेशा ही वो कोशिश करते सन कि लोगों की सेवा की जा सके।
ਬਹੁਤ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਭਰਾ ਅਜੇ ਕੁਮਾਰ ਅੱਜੂ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕੌਂਸਲਰ ਹਨ ਅਤੇ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ ਮਲੇਰਕੁੰਡਾ ਦੇ ਵਾਈਸ ਪ੍ਰਧਾਨ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਹੀ ਸੋਸ਼ਲ ਹੈ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਲਈ 24 ਘੰਟੇ ਸੇਵਾ ਵਿੱਚ ਹਾਜ਼ਰ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਨਾਲ ਜਾਂ ਆਪਣੀ ਬਰਾਦਰੀ ਨਾਲ, ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਇਹ ਸਬੂਤ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠ ਵਿੱਚ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਹਾਜ਼ਰ ਹਨ। ਜਿੱਥੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਬਰਾਦਰੀ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਪਰਿਵਾਰ ਅਤੇ ਸ਼ਰੀਕੇ ਕਬੀਲੇ ਨੇ ਤਾਂ ਹੋਣਾ ਹੀ ਸੀ, ਤਾਂ ਅੱਜ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪਾਂ ਮਲੇਰਕੁੰਡਾ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇੱਕ ਗੁਲਦਸਤਾ ਹੈ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਹਿੰਦੂ, ਮੁਸਲਮਾਨ, ਸਿੱਖ, ਈਸਾਈ, ਦਲਤਵੀਰ ਅਤੇ ਹੋਰ ਸਾਰੇ ਧਰਮਾਂ ਦੇ ਲੋਕ ਅੱਜ ਹਾਜ਼ਰ ਹਨ। ਇਸ ਦਾ ਕਾਰਨ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਤਾਂ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਾਜ਼ਰ ਰਹੇ, ਅਤੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਕੋਈ ਥਾਣੇ 'ਚ ਕੰਮ ਹੈ, ਕਿਤੇ ਬਾਹਰ ਕੰਮ ਹੈ, ਮਲੇਰਕੁੰਡੇ ਕੰਮ ਹੈ, ਮਿਊਂਸੀਪਲਟੀ 'ਚ ਕੰਮ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਾਜ਼ਰ ਰਹਿੰਦਾ ਸੀ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਰਜਨੀਸ਼ ਕੁਮਾਰ ਜੀ ਦਾ, ਅਜੇ ਕੁਮਾਰ ਅੱਜੂ ਜੀ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਐਮ ਸੀ ਬਣਨ 'ਚ ਵੀ ਅਹਿਮ ਰੋਲ ਰਿਹਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ 'ਚ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਅਤੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਇਹ ਵਾਹ ਚੱਕ ਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਸੇਵਾ ਭਾਵ ਨਾਲ ਕਰਦੇ ਸਨ। ਸਾਡੇ ਪੀ ਏ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੁਹੰਮਦ ਤਾਰਕ ਜੀ, ਦਰਬਾਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ ਵੀ ਬੈਠੇ ਹਨ, ਅਤੇ ਇਕਬਾਲ ਫੌਜੀ ਜੀ ਨਗਰ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਡੇ, ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਸਨ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਡੈਥ ਤੋਂ, ਇੰਤਕਾਲ ਤੋਂ ਇੱਕ ਦਿਨ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਖਬਰ ਨੂੰ ਭਰ ਗਏ ਸੀ, ਅਤੇ ਉੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਬੜੇ ਚੰਗੇ ਭਲੇ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਕਿ ਮੈਂ 2 ਦਿਨ ਹੋਰ ਆਰਾਮ ਕਰਨਾ, ਅਤੇ ਮਿਊਂਸੀਪਲਟੀ 'ਚ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਕਾਫੀ ਵਪਾਇਆ ਪਿਆ, ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਕੰਮ ਉੱਥੇ ਨਿਬੇੜਨਾ ਵਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਵਕਤ ਜਦੋਂ ਬਿਮਾਰ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਉਦੋਂ ਵੀ ਫਿਕਰ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਨਾ, ਨਹੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਬੰਦੇ ਟਲਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਬਾਹਰ ਨਾਲ ਟਲ ਜਾਂਦੇ ਹਨ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਨਿਭਾਈ, ਫਰਜ਼ ਸਮਝਿਆ, ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਕਿ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਆਉਣ। ਅੱਜ ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਇੱਥੇ ਬੜੇ ਅਫਸੋਸ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਏ ਹਨ, ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੜਾ ਗਮ ਹੈ। ਅੱਜ ਇੱਥੇ ਮੈਡਮ ਰਜ਼ੀਆ ਸੁਲਤਾਨਾ ਜੀ, PWD ਮਿਨਿਸਟਰ, BNR ਸੋਸ਼ਲ ਸਕਿਉਰਟੀ ਨੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਣਾ ਸੀ, ਪਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਚਨਚੇਤ ਬਾਹਰ ਜਾਣ ਕਾਰਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਸਮਾਂ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਸਕਿਆ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤਾਰਕ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ PA ਹਨ, ਅਤੇ ਸਰਦਾਰ ਦਰਬਾਰਾ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਉਹ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਕੰਮਕਾਰ ਦੇਖਦੇ ਹਨ, ਉਹ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ PA ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਪੈਸ਼ਲ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਗਾਉਣ ਲਈ ਭੇਜਿਆ, ਉਹ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਨ। ਸਾਡੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਨਗਰ ਕੌਂਸਲ ਦੇ ਇਕਬਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਫੌਜੀ ਜੀ, EO ਸਾਹਿਬ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਯੂਪੀ ਜੀ, ਉਹ ਵੀ ਹਾਜ਼ਰ ਹਨ, ਅਤੇ MC ਸਾਹਿਬ ਆ ਬੈਠੇ ਹਨ, ਅਤੇ ਹੋਰ ਇੱਥੇ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕਮੇਟੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹਾਜ਼ਰ ਹਨ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ, PA ਸਾਹਿਬਾਨ ਵੱਲੋਂ, ਔਰ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਮੈਡਮ ਰਜ਼ੀਆ ਸੁਲਤਾਨਾ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਸਾਡੇ ਸੁੱਖੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਸਰਦਾ ਦਰਸ਼ਨਕਾਰ ਦੇ ਫੁੱਲ ਭੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇਵੇ, ਅਤੇ ਇਸ ਭਾਣੇ 'ਤੇ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਬਲ ਬਖਸ਼ੇ ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਹਿ ਸਕੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਹੀ ਦੁੱਖ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਮੁਸ਼ਕਲ ਸਮਾਂ, ਅਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹੀ ਉਸਦਾ ਕੋਈ ਇਹ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਸਬਰ ਦੇ ਸਕਦਾ। ਤੋਂ ਆਖਰ ਵਿੱਚ ਸਾਰਾ ਦੇਸ਼ ਸ਼ਕਾਰ ਵੇਟ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਵੱਲੋਂ ਕੋਈ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨਾ ਕਿ ਉਹ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਚਰਨਾਂ ਵਿੱਚ ਨਿਵਾਸ ਦੇਵੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਾਵਾਂ ਨੇ ਸ਼ਰਧਾ ਸੁਮਨ ਅਰਪਿਤ ਕੀਤੇ ਹਨ। ਸ਼੍ਰੀ ਗਊਸ਼ਾਲਾ ਕਮੇਟੀ ਰਜਿਸਟਰਡ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ, ਬਹਾਵਲਪੁਰੀ ਪੰਚਾਇਤੀ ਸਭਾ ਰਜਿਸਟਰਡ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ, ਸ਼੍ਰੀ ਕਾਲੀ ਮਾਤਾ ਮੰਦਰ ਕਮੇਟੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਨੈਣਾ ਦੇਵੀ ਮੰਦਰ ਕਮੇਟੀ, ਮੈਨੇਜਿੰਗ ਕਮੇਟੀ ਡੇਰਾ ਬਾਬਾ ਆਤਮਾ ਰਾਮ ਜੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਕੂ ਯਖਨੀ ਜੀ ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕੌਂਸਲਰ, ਸ਼੍ਰੀ ਸਤਪਾਲ ਗੋਇਲ ਸਿਲਸਿਲੇ ਵਾਲੇ ਸੰਸਥਾਪਕ ਲੰਗਰ ਕਮੇਟੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਅਮਨ ਥਾਪਰ ਪ੍ਰੈਜ਼ੀਡੈਂਟ ਯੁਵਾ ਵਿੰਗ ਸਨਾਤਨ ਧਰਮ ਸਭਾ, ਸ਼੍ਰੀ ਯੋਗੀ ਰਾਜ ਜੀ ਸ਼ਰਮਾ DSP ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਵਿਦਾਸ ਜੀ ਮੰਦਰ ਕਮੇਟੀ ਸੱਟਾ ਬਾਜ਼ਾਰ, ਭਗਵਾਨ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਲਮੀਕਿ ਮੰਦਰ ਕਮੇਟੀ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੰਮੀ ਕਲਿਆਣ ਜੀ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਥੀ ਭਵਾਨੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਅਫਸੋਸ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਨ ਲਈ ਆਏ ਨੇ, ਔਰ ਰਜੇਸ਼ ਜੀ ਦਾ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੱਸਿਆ ਸੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਬਹੁਤ ਸੇਵਾ ਭਾਵ ਵਾਲੇ ਆ, ਬਹੁਤ ਮਿਲਣਸਾਰ ਵਿਅਕਤੀ ਸਨ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ 10ਵੀਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਕਲਾਸ ਫੈਲੋਜ਼, ਉਹ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਮਾਤੀ ਇੱਥੇ ਅੱਜ ਅਫਸੋਸ ਕਰਨ ਆਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮਨ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਵੀ ਸਮਝ ਸਕਦਾ, ਪਰ ਮੈਂ ਪੂਰੇ ਸ਼ਹਿਰ ਵਾਸੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਇੱਥੇ ਸੰਗਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਵੀ ਸੰਵੇਦਨਾ ਪ੍ਰਗਟ ਕਰਦਾ। ਸ਼੍ਰੀ ਦਵਿੰਦਰ ਜੀ ਸਰਪੰਚ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ, ਸਰਦਾਰ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ EO ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕੌਂਸਲ ਮਲੇਰਕੋਟਲਾ, ਮਿਊਂਸੀਪਲ ਕੌਂਸਲ ਵੱਲੋਂ ਜੋ ਬਣਦੀ 2 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਦੀ ਰਾਸ਼ੀ ਹੈ ਉਹ ਪਰਿਵਾਰ ਵੱਲੋਂ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਮੈਂ EO ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਉਹ ਰਾਸ਼ੀ ਪਰਿਵਾਰ ਨੂੰ ਭੇਟ ਕਰੋ। EO ਸਾਹਿਬ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅੱਜੂ ਜੀ ਅੱਗੇ ਆ ਜਾਓ।
उसकी पूर्ति नहीं कर सकती, फिर भी मैं परिवार वालों बीओ साहब का म्यूनसिपल काउंसिल का धन्यवाद। श्री कृष्ण मंडल रजिस्टर्ड मालेरकोटला और म्यूनसिपल कमेटी का सारा स्टाफ वालों भी श्रद्धा सुमन अर्पित किए गए हैं। जैन प्रार्थना मंडल के प्रधान आलोक जैन जी, सरदार जतेंद्रपाल सिंह जी SHO सिटी 1 मालेरकोटला, जनाब माजिद खान साहब SHO सिटी 2 मालेरकोटला, सरदार हरिंदर सिंह जी खैड़ा SHO CIE स्टाफ संगरूर, जनाब राकेश पिट्टू जी प्रेसिडेंट खत्री सभा डिस्ट्रिक्ट मालेरकोटला, श्री नरेंद्र जैन जी प्रेसिडेंट रिटेल करियाना एसोसिएशन मालेरकोटला, श्री महेंद्र सिंह जी पूथी प्रेसिडेंट इलेक्ट्रिक डीलर्स एसोसिएशन मालेरकोटला, श्री गोपाल चंद्र जी प्रेसिडेंट ओल्ड ग्रेन मार्केट मालेरकोटला, श्री सोनू सांगर जी चेयरमैन SC डिपार्टमेंट डिस्ट्रिक्ट कांग्रेस कमेटी पटियाला, मोहम्मद नासिर जी छोटी ईदगाह शाहबस्ती मैनेजिंग कमेटी तो, इन्हों सारे तो इलावा इस हाल के बिच और हाल तो बाहर खड़े, क्योंकि जगह घट सी काफ़ी, मेरे भाई भैन बाहर भी खड़े ने, मैं इस हाल के बिच मौजूद एक एक भाई भैन का तुसी सारे सारे का नाम नहीं लिता जा सकता, तुसी सारे साडे वास्ते बहुत ही आदरणीय, बहुत ही सम्माननीय हो और बहुत ही काबिल एहतराम हो। सारिया मातावां भैणां दा, सारे बाहरों आए हुए रिश्तेदारां दा, दोस्तां दा, शहर निवासी भाइयों दा, परिवार वालों इस दुख की घड़ी च शामिल होने लई बहुत धन्यवाद किया जाता है। परिवार वालों हथ बन के बेनती है कि जिन्हां रिश्तेदार मित्रां ने हाले तक लंगर नहीं छकिया, कृपा लंगर छक के जाणगे और जाण तो पहले सारे चाह दा कप दे रूप दे विच लंगर जरूर लैके जाणगे। परिवार के बहुत ही नज़दीकी एक रहनुमा इन्हां दे गाइड इस परिवार के श्री गेजा राम जी नैशनल प्रेसिडेंट सेंट्रल वाल्मीकि सभा इंडिया और जनरल सैक्रेटरी पंजाब प्रदेश कांग्रेस कमेटी, वो अपने श्रद्धा सुमन भी अर्पित करनगे ते परिवार वालों तुहाडे सारे आए हुए पतवंते सज्जणां दा धन्यवाद करांगे। श्री गेजा जिन्हें भी शासन बैठी है अज बाबा जेस कुमार जी ने जी लास्ट अंतम अरदास कर लगे श्रद्धांजलि बैठे, ये अरदास परम पिता परमात्मा के पास है। इस अरदास दे विच आए हुए जिन्ने भी मित्र संबंधी अफसर साहबान मेरिया भैन बैठिया, अस्ता तो उसको पता है जिदे उत्ते पहाड़ गिरिया। अज रजेश कुमार जी की धर्मपत्नी या उसके बच्चे जो माता पिता जी का नाम चला गया, अच जोड़ा अच बड़ा सब तो वाला भाई भी सी प्यो भी सी, अच उन्हें पूछ के देखो कि वास्ते अच की हुआ सास। अच पूरा सवा महीना हो गया इस स्थान के उत्ते अजू जी ते बाबू जी जय जी इत प्रोग्राम थोड़े दास में लेके आए थे, वो टाइम भी याद है, दिन भी याद है, जन्माष्टमी वाला किस तरह मैंने लेके आए थे। आज मेरा तबीयत ठीक हो ना करके भी मैं गुरदासपुर तो आ रहे सीधा, क्योंकि हालात इस घर के मैनू पता सारे किस तरह अजू जी ने MC बनाया, इस तरह नगर पालिका बाबू जी ने ड्यूटी कर रहे थे। चलो मालिक की मर्जी है कि यह परम पिता परमात्मा इस सब संतान
बला तोरो सब का पुरु सब का कल्याण कन कन में है बस रहा तेरा अपार तीन काल है सत तू मित्र है सरता घट घट वासी है प्रभु अब नासी तू करता दया से तेरी हो सभी अब सागर से पार निराकार साकार तू जप के पालनहार काय प्रयाण महिमा तेरी गाता अपनी पार परम पिता परमात्मा ये सब तेरी संतान बला करो सब का प्रभु सब का कल्याण ये परम पिता परमात्मा भगवान वाल्मीकि जी ये सारी तेरी संतान है ये बाल बच्चे भी तेरे है ये सारे नेते तुम अपना मेल पर यात्रा की जड़ी आत्मा साढ़े च गई है इस परमात्मा ने इस आत्मा ने अब हमारे चक्र च बचा के इस सच्चे पातशाह अपने चरण च रखे यही अरदास है कि करते चलो गल दीदी इस तो वड्डी गल नहीं नहीं अपना हिस्सा करता यह अच कम नहीं ये सस सारी इंसाना ने अज नहीं तो कल चले जाना है बाकी आपको अपनी के नेड़े कर सारे इंसान चाहे छोटा है चाहे बड़ा है बहुत ने सारे अनुसार सतानी है जड़ा इंसान परमात्मा ते बहुत याद रखता है तू शासन करे तो कृष्ण करेगा आओ शासन अपना मौत भी याद रखिए तो इस परमात्मा हमेशा याद रख के अपना मानवता के भले लिए कल्याण करिए जे हो सके किसका भलाई करिए जिमें कि अजू जी और साढ़े जे जी करते सो अच असी अपने वालों भी और समुचे परिवार को भी जिन्हें भी संगत इतने पहुंचिया उन्होंने बहुत बहुत धन्यवाद मैं सेंटर वाकफ सभा के सेवादार होने के नाते कांग्रेस पार्टी का जनरल सकत्र होने के नाते सारे का जी आया आपका और साडे सैकटरी साहब ने दसिया ब्याह में पूर्णिमा जरूर करके आयो ज्यादा लंगर तैयार है सो सारे जिन्हें भी अजू के दोस्त साहबान एमसी साहब और साढ़े यूएफ साहब बैठे हैं और साढ़े नगर पालिक के प्रधान और साढ़े बीबी रजिया सुल्ताना की सैकटरी साहब इन्होंने सारे का ही मैं अपने वालों भी और प्रभाव हूँ भी जी आया आपका जय हिंद एक बार फिर सारे का बहुत बहुत धन्यवाद हूँ पंडित श्री करमनाथ जी अरदास करवाएंगे दो मिनट लिए और सारे अरदास लिए अपने अपने स्थान पर खड़े हो जाएंगे अरदास से जीवन मुक्ति के लिए हम करते हैं
हरदास जीवन मुक्ति के लिए हम करते हैं अरदास जो बोले सो नर है भगवान वाल्मीकि महाराज की जय हे परम पिता दाता जीओ आप जी के चरण कमला दे विच जागरा जी भगत आत्मा स्वर्गीय श्री जीश राजेश कुमार भगत जी नु अपने चरण कमला दे विच निवास देना तथा ये दुख का पाना बंधन की समर्था इस परिवार को बख्शना जो बोले सो निर्भय भगवान वाल्मीकि महाराज की जय सारे माता जी की अपने अपने स्थान पे बैठ जा बाकी सारी संगत वास्ते चारा प्रसाद नगर आदर की व्यवस्था परिवार वालों सारी संगत वास्ते की गई है ता सारी संगत लंगर छकन की कृपालता करो ते चाह का लंगर पीने की कृपालता करो जी सारे माता जो की बेनती परिवार वालों बेनती बहुत ही अच्छे चंगे दोस्त सन इन्हों की डैथ के नाल जो इन्हों के परिवार को घाटा होया है वह तो होया ही है बाकी साढ़े शहर सारे शहर में इन्हों की डैथ का बहुत ही जबरदस्त घाटा होया जो कि कदे भी पूरा नहीं किया जा सकता राजेश कुमार जी की जो बहुत चंगी आदत सी उन्होंने कोले कोई भी बंदा कम जाता सी उठ के आप चाहे कोई भी गरीब है हर एक बंदे का ध्यान रखते सन इन्ह के भरा अजय कुमार जी वाइस प्रधान नगर कौंसल के हैं वो भी बाढ़ की शहर की बहुत ही ज़्यादा सेवा करते हैं राजेश कुमार जी के डैथ का सारे शहर में साढ़े बहुत घाटा होया है जो कि कदे भी पूरा नहीं किया जा सकता असी परमात्मा अगे बेनती करते हैं भी राजेश कुमार जी ने अपने चरणों के पिछे स्थान देन ते परिवार को सारे बल बख्शन ते बहुत ही यदा दुख होया जो राजेश कुमार जी की डैथ का कदे भी पूरा नहीं किया जा सकता।